हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो NWDA का रिजल्ट आया है, जिसमें लोगों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और स्किल टेस्ट और टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया गया है। तो कब बुलाया गया है? तो जैसे जो स्टेनोग्राफर सेकंड है, स्टेनोग्राफर सेकंड की बात करें तो इसमें सिर्फ 1 से लेके 57 सीरियल नंबर तक बुलाया गया है। आगे मैं बात करूं तो हिंदी ट्रांसलेटर की, तो हिंदी ट्रांसलेटर की सेकंड मीटिंग में है। मैं आपको बता दूं शुरुआत से, बेसिकली स्टेनोग्राफर जो ग्रेड सेकंड है इनको 9 बजे बुलाया गया है और 1 से 57 सीरियल नंबर तक। हिंदी ट्रांसलेटर में सेकंड शिफ्ट में बुलाया गया है 10:30 बजे और 1 से 5 रोल नंबर तक। और ये तारीख जो है 18/9/2021 को है। और जूनियर अकाउंट ऑफिसर को 10:30 बजे ही बुलाया गया है 1 से 24 सीरियल नंबर तक। आगे मैं बात करूँ UDC, तो इनको थर्ड शिफ्ट में बुलाया गया है 12 बजे 1 से 37 रोल नंबर तक। और चौथे शिफ्ट में बुलाया गया 38 से 74 तक सीरियल नंबर तक। अगर जूनियर इंजीनियर की बात की जाए तो जूनियर इंजीनियर को पाँचवीं शिफ्ट में बुलाया गया है 1 से 40 सीरियल नंबर तक। और छठवीं में 41 से 80। और छठवीं छठवीं की बात करें, यानी सॉरी, सातवीं की बात करें तो ये 81 से 123 तक बुलाया गया है। आगे बात करें तो अगर LDC लोअर डिवीज़न क्लर्क की, तो ये पहली शिफ्ट इनकी 1 से 50 सीरियल नंबर तक है पहली शिफ्ट में, 51 से 100 दूसरी शिफ्ट में, टाइमिंग 10:30 बजे। तीसरी शिफ्ट है इनकी 12 बजे से 101 से 150 के बीच। और बात करें कि हम चौथी शिफ्ट में, तो 150 से 200 और 201 से 250 पाँचवीं। और छठवीं में 251 से 300। और सातवीं की बात करें तो 300 से 325 तक। अगर बात करें इनका सेंटर कहाँ पे रखा गया है, सेंटर की बात करें तो रैपिड ऑनलाइन सोल्यूशन B1/E7 मोहनलाल कोऑपरेटिव इंडस्ट्रियल इस्टेट, बदारपुर, तुगलकाबाद मेट्रो स्टेशन, नियर मेट्रो पिलर नंबर 343, न्यू दिल्ली। और पिन कोड है 110044। ये आप देख सकते हैं। और जो लोअर डिवीज़न क्लर्क में PWD यानी हैंडीस्केप्ड यानी जो ब्लाइंड रिलीफ एसोसिएशन है वहाँ पे है, ये देख सकते हैं आप। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और टाइपिंग टेस्ट, ये लाल बहादुर शास्त्री मार्ग नियर द ओबेरॉय होटल, न्यू दिल्ली। तो यहाँ पे जो पिन कोड है 110003। और यहाँ पे कुछ चीज़ें बताई गई हैं। कहा जा रहा है कि इफ़ द कैंडिडेट फेल टू अपीयर फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ऑन स्पेसिफिक डेट या टाइम, इट विल बी presumed that the candidate is not interested in the post and her candidate is liable for rejection without any further notice। आगे बात करें, कॉलिंग फॉर वेरिफिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट डज नॉट कन्फर एनी राइट ओवर सिलेक्शन अपॉइंटमेंट। मतलब कोई फ़ोन नहीं आएगा, नहीं तो आपके पास कोई फ़ोन करे और कहे कि ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है। तो सबसे पहले जो नोटिफिकेशन में लिखा है, आपको जिस डेट पे आपका वेरिफिकेशन है उस पे जाना है और कोई आपके पास कॉल नहीं आएगा। आगे बात करें, जो स्किल या टाइपिंग टेस्ट होगा वो क्वालिफाइंग नेचर का होगा। जो टेस्ट होगा वो कंप्यूटर पे कराया जाएगा, टाइपिंग टेस्ट। आगे बात करें, द कैंडिडेट आर कॉल्ड फॉर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बेस्ड ऑन पर्टिकुलर फर्निश्ड इन देयर ऑनलाइन एप्लीकेशन सच एज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी 10वीं की, कास्ट स्टेटस। द प्रोविजनल सिलेक्शन ऑफ कैंडिडेट्स विल बी मेड ओनली आफ्टर वेरिफिकेशन एक्सेप्टेंस ऑफ सर्टेन डॉक्यूमेंट, एजुकेशन क्वालिफिकेशन और क्लेरिफिकेशन रिगार्डिंग कास्ट स्टेटस। और मार्क या रैंक लिस्ट जो है कैंडिडेट के पास, वो एज द केस में बी। इफ़ एनी ऑफ दे their claims are found to be false or incorrect, the candidature is liable for rejection at any point for time। तो आपको जितने भी डॉक्यूमेंट बताए गए हैं वो लेके जाएंगे, जैसे 10th की मार्कशीट और जो आपका रिजल्ट आया है वो, और इसका भी एक एडमिट कार्ड आप डाउनलोड करेंगे। और जो आपने फॉर्म भरा है, जो इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, उसका भी फॉर्म लेके जाएंगे। आगे बात करते हैं, कैंडिडेट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए एडवाइस दिया जाता है कि वो ओरिजिनल लाएं, नहीं तो वो फेल कर दिए जाएंगे। मतलब जो डॉक्यूमेंट है वो आपको ओरिजिनल लेके जाना है, फ़ोटो कॉपी नहीं चलेगी।
आगे बात करते हैं, जो SC ST या PWD कैंडिडेट हैं उनको स्लीपर सेल, ऑर्डिनरी बस फेयर बाय द शॉर्टेस्ट रूट नॉट लेस देन 30 किलोमीटर टू एग्जामिनेशन सेंटर फॉर अपेयरिंग इन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन as well as skill typing test on production of valid ticket through e-payment module. They are requested to furnish their bank account details at time of filling up the traveling allowance claim form. ठीक है, तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो में आपको कोई दिक्कत आ रही है समझने में तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, मैं आपको बता दूंगा। और अगर आप चाहते हैं PDF तो मैं कमेंट सेक्शन में इसको भी पिन कर दूंगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप